ये 3000 साल पुराना मंदिर है। ये वाला पुराना स्वयंभू है, ये भी क्रैश है, ऊपर भी क्रैश है। वही रात इधर से इतना ब्लास्टिंग हुआ, ब्रेक का आया इधर से। मेन पहले ये हुआ, उसके बाद ऊपर भी है। Oh, it's really we gonna die. Yeah, हमारा घर सब गया है, कुछ भी बाकी नहीं है, नुकसान हुआ है सब। देखिए ना अभी उस वक्त सैटरडे था, इधर तो भीड़ होता है ना, सब लोग था। एकदम पुराना मंदिर है ये तो बहुत पुराना मंदिर है, 3000 भी ज़्यादा है ये तो। ये बुद्धिस्ट में सबसे पुराना मंदिर है। ये वाला ये वाला है वो अनंतपुर, ये सब खत्म हुआ है। और भी ये इधर सब मंदिर सब गया है, यहाँ पर बहुत नुकसान हुआ है। यहाँ पर आदमी लोग भी बहुत घायल हुआ है, कोई नहीं पहुँचा है। सब यहाँ का लोकल आदमी मिलकर वो घायली लोगों को नीचे पहुँचा दिया। जान तो नहीं, एक आदमी को यहाँ ऊपर जान गया था, एक आदमी गया था, यहीं था मैं तो ये भगवान ने मुझे बचा लिया।